गाइस पानी पूरी बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग सी चाट है और हिंदुस्तान के अंदर अलग अलग जगहों पर अलग अलग इसके नाम हैं। जैसे कि यूपी के अंदर जहां पर कहते हैं कि पहली दफा पानी पूरी का इजाद हुआ, उसे कहते हैं पानी के बतासे। वहीं पर एमपी में इसे बोलते हैं फुल्की। दिल्ली और पंजाब के अंदर बल्ले बल्ले गोल गप्पे, बंगाल के अंदर इसे कहते हैं पुचका और असम में पुस्का। आई होप मैं ठीक प्रोनाउंस कर रहा हूँ, पुस्का। ओडिशा के अंदर बहुत ही प्यारा नाम है इसका, गुपचुप, और गुजरात में इसे बोलते हैं पकौड़ी। और अगर आप जानना चाहते हैं इसकी हिस्ट्री ज्योग्राफी, उसके लिए मेरा अगला वीडियो देखिए। लेकिन टिल देन मैं एंजॉय करूंगा ये पानी पूरी, ये मसाले वाला पानी और ये जॉइंट पानी पूरी। आई एम सॉरी, ऐसे खाते पानी पूरी। दीवाने हम नहीं होते, दीवानी रात आती है, मोहब्बत की नहीं जाती, मोहब्बत आजमाती है, किसी की आंखों से, किसी की बातों से। सो गाइज आज हम करने वाले पानी पूरी चैलेंज। तो रुचिका 3, 2, 1। तो आज हम करने वाले हैं पानी पूरी चैलेंज। तो रेडी? 3, 2, 1 गो, मेरे स्टाइल में। दोस्तों आज हम लोग बनाने वाले हैं दही पूरी, और ये जो सारी चटनियां हैं मैंने घर में बनाई हैं और ये पूरी भी मैंने घर में बनाई है। तो चलिए बनाते हैं दही पूरी। तो इसमें हम आलू और इसमें प्याज डाला हुआ है, ये हम सारी डाल देंगे पूरियों में। ये बूंदी डाल देंगे, हरी चटनी डाल देंगे, खट्टी वाली, मीठी चटनी इमली की, और फिर इसमें दही भर देंगे सब में, और फिर इसमें सेव डालेंगे ऊपर से थोड़ी, और फिर से दही भर देंगे सब में, ऊपर से थोड़ी लाल मिर्च, फिर से इमली वाली मीठी चटनी, और तैयार है दही पूरी। In this episode, I'm going to make the most craved chaat recipe called the pani puri. Let's start with grinding all the ingredients for the tangy flavored water. Green chilies, just chop them roughly. Coriander leaves, mint leaves, cumin seed powder, black salt, pepper powder, pani puri masala, salt, lemon juice. Add a little bit of water. I'm going to remove this paste in a bowl. I'm going to add at least 3 cups of ice cold water, the regular salt and the black salt. Let's strain the water, and the flavored water is ready. Add 4 or 5 ice cubes. I'm going to make the filling. So I'm taking some potatoes. I have some soaked moong, some soaked bundi, black salt, cumin seed powder. Just mix this well. I'm going to make a hole in the puff puris, big enough to spoon the filling. I'm going to add a little bit of date and tamarind chutney and the pani. Hey guys, today we are at Nagpur Chowpatty. यहाँ पे बहुत एक यूनिक चीज स्टार्ट हुई है, नागपुर फर्स्ट ऑटोमेटिक पानी पूरी वेंडिंग मशीन। सो अंदर चलते हैं और देखते हैं ये सब क्या है। ये है हमारी 1 प्लेट पानी पूरी जो उन्होंने हमें प्रिपेयर करके दी है। तो इसमें ये लोग पहले से ही इसमें आलू और बूंदी का प्रिपरेशन करके देते हैं, और फिर हम यहाँ पे आके वी कैन हैव द फ्लेवर। इसमें 3 ऑप्शन है, स्पाइसी, मीडियम और स्वीट। ओके, अभी हम ट्राई करते हैं और देखते हैं कि ये कैसे लगती है। सो गाइज अभी हम लोग स्पाइसी पानी पूरी ट्राई करते हैं और एक बार देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है। सो गाइज अभी फायर पानी पूरी रेडी हो रही है, भैया उसको बना रहे हैं। काफ़ी सारी चीज़ें इसमें जा रही है। ये गया दही, ये गई हरी चटनी, ये गई सेव। क्या बात है, काफ़ी कलरफुल दिख रहा है, जोरदार। खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा ऐसा लग रहा है।
तुम्हें पता नहीं है ये जहर बनाते हैं? मैं चेक करता हूँ पहले। लाओ तुम्हारा भी चेक करूं, जहर तो नहीं है। हाँ भाई, जहर है क्या? जहर? कतई जहर है। तू कली ने गोरी पागल करते सारे, जदों तू नचदी नचदे सूरज चंदा तारे, जदों तू नचदी नचदे सूरज चंदा तारे। You look like oh, you dance like ah, you look like oh, you dance like ah, नी तू कली ने गोरी। स्पाइसी पानी पूरी, इसमें रगड़ा पहले से ही है तो अपने स्टाइल में। Hello everyone, so my name is Ruchika and I am at Chatshala today. So we are going to try some chocolate pani puri which is very unique. So देखते हैं कि कैसा है। बहुत ज्यादा अच्छा, बहुत। देखिए ये बहुत ही आम नाश्ता है पंजाबियों के घर पे। तो आजकल ये टिकटॉक पे बड़ा फेमस चैलेंज चल रहा है, पानी पूरी चैलेंज। 4 पानी पूरी जो सबसे पहले खाएगा, दूसरा अपोनेंट 1 मिर्ची खाएगा। मिर्ची, आर वी रेडी फॉर दिस? मिर्ची पकड़ा है जो भी है। गेट सेट गो। नाक में चला गया है। रुक जाओ। ये पानी पूरी चैलेंज आंसू आ गए। कोई मुझे प्यार नहीं करता। शेट्टी कैसे? गाइस 2 महीने पहले मैंने मुंबई की पहली बार पानी पूरी ट्राई करी, जो कि बहुत अलग तरीके से बनती है जैसे कि हम नॉर्मली दिल्ली और हरियाणा में खाते हैं। तो आपका क्या ख्याल है, कमेंट्स में बताइए। मैं पहले बहुत ही कमजोर और पतली हुआ करती थी, बिल्कुल ऐसी। फिर मुझे मिला चैंपियन घी और आज देखिए मैं मोटी ताजी और तगड़ी हो गई हूँ। हमसे उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। सॉरी, 1-2 पानी पूरी मीठी बना रहे। चल पानी पूरी लगा, चलना पानी पूरी लगा ना। आजा तुझे आसमान में ले चलूं, चांद को उसकी औकात दिखाऊं। जब औकात बिग बाजार की हो ना, तो ज़ारा पे विंडो शॉपिंग करने से घंटा कुछ औकात देखेगी मेरी महबूबा। मेरा नाम शुभम कुमार है।
कितने दिन से लगा रहे हो? सर 3 महीने। मीठा सा चढ़ा है बुखार, रे मैं थारा परदेसी, ओ परदेसी, ओ परदेसी। क्या क्या बेचते हो? यही पानी पूरी, रगड़ा पूरी, सेव पूरी, मसाला पूरी। वक्त ने कर डाला बंटाधार, इब कहो बेगार अक्के यार, मन बावली बस अरे बताओ ना।